नमस्कार दोस्तों, ओनली फॉर केबल ऑपरेटर इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज एक नया वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ। दोस्तों देखिए, यहाँ पर ये सेटअप बॉक्स है और इस सेटअप बॉक्स को एक प्रॉब्लम है। पिक्चर तो सही आ रहा है लेकिन इसमें आवाज़ नहीं है। तो आप टीवी में देख सकते हैं, यहाँ मैंने साउंड फुल किया है। देखिए, साउंड फुल है और टीवी का भी आवाज़ फुल है। मैं टीवी का आवाज़ भी आपको दिखाता हूँ। अभी यहाँ पर ये टीवी का आवाज़ भी देखिए, ये मैंने फुल किया है मैक्सिमम। तो फिर भी इस टीवी के अंदर पिक्चर तो सही है लेकिन आवाज़ नहीं है। तो इसके लिए हम एक टेस्ट करेंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ 3 वायर है। ये पहली वाली वायर जो है ये वीडियो और ये 2 ऑडियो, लेफ्ट और राइट। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ऑडियो का कोई भी एक वायर को हम यहाँ से सेटअप बॉक्स से निकालेंगे और सेटअप बॉक्स से निकालने के बाद इस वायर को टच करेंगे। देखिए, ये टर जैसा आवाज आता है। इसका मतलब हमारा टीवी सही है और बॉक्स के अंदर प्रॉब्लम है। तो हम अभी क्या करेंगे, बॉक्स को रिपेयर करेंगे। तो आइए आप वीडियो देखते रहिए। हम अभी बॉक्स को खोल के ये बॉक्स को रिपेयर करेंगे। यहाँ मैंने इस बॉक्स को खोल दिया है और देखिए, यहाँ मैंने ये 2 वायर, छोटा 2 वायर रेडी करके रखा है और बस यहाँ पर कुछ करना नहीं है, खाली 1-2 जंपर यहाँ पर डालने हैं और 2 जंपर से अपना काम हो जाता है। तो देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ ये ऑडियो का राइट साइड है और यहाँ पर ऑडियो का लेफ्ट साइड है। मैं यहाँ से एक जंपर यहाँ तक मारूंगा और यहाँ से यहाँ तक। तो सबसे पहले मैं ये राइट वाला यहाँ एक वायर को जोड़ देता हूँ और यहाँ पर देखिए, ये एक वायर मैंने यहाँ पीएफ को जोड़ दिया है और दूसरा वायर यहाँ से ये लेफ्ट साइड का ऑडियो है। तो मैं यहाँ एक वायर जोड़ दूंगा और दूसरा वायर देखिए, यहाँ पर मैंने ये दोनों वायर जोड़ दिया है। अभी हम बॉक्स को टेस्ट करेंगे, देखते हैं अभी आवाज़ आता क्या नहीं। तो हम इसके लिए ये वापस केबल लगाएंगे। बॉक्स को सप्लाई देंगे और ये वीडियो और ये दोनों ऑडियो ये मैंने लगा दिया है। अभी सामने अभी टीवी में देखेंगे। देखिए, बॉक्स चालू हो रहा है। ये ज़्यादा करके नेक्स्ट डिजिटल के जो भी बॉक्स है
तो ये बॉक्स के अंदर ये प्रॉब्लम बहुत आता है। तो ये जो फॉल्ट है ये आप लोग भी घर पर ये निकाल सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं इस बॉक्स को। तो अभी आप देखते रहिए, अभी ये चालू हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ये पिक्चर भी आ रहा है और साउंड भी आ रहा है। तो दोस्तों हमारा बॉक्स ये रिपेयर हो चुका है। खाली ये 2 जंपर वायर लगाने से हमारा आवाज यहाँ पर आ चुका है। तो ये बॉक्स हमने रिपेयर कर दिया है। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ ये शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। थैंक यू।